Hello guys, welcome to another episode of Candid Chat with Cricket Graph. I am Vignesh Karge and today we have Devraj Raut with us. Now Devraj Raut is with the India Under 19 and India A team. He was there as a performance analyst. But apart from his exploits as an analyst, he was quite the cricketer himself. He has played Mumbai Under 14, 16, 17 and Under 19. He has also represented the West Zone with the likes of Rohit Sharma and Chetashwar Pujara. He was also part of the support staff of the Mumbai Ranji Trophy team for 3 years, 2009, 10 and 15. All those 3 years, Mumbai won the Ranji Trophy. And Wasim Jafar and Aditya Tare were the captains then. He has also worked with the head coach Rahul Dravid, Paras Mamre and Rishikesh Kanitkar for last 6 years. He has been part of three India Under 19 World Cups. Out of those three, India ended up runners up twice, but one time they won in 2018 when Prithvi Shaw was the captain and Shubman Gill ended up as the man of the series. And he has worked with more or less all the Indian players who have made their debut in the last 4 to 5 years. So thank you so much, sir, for coming on board and taking out the time. Thanks, Vignesh, and thanks, Cricket Graph, for having me. Thank you. Thank you, sir. And let us start off by talking about your profession, you know. The performance analyst aspect, and how important do you think it is in today's role? What do you think? Yeah, so the thing is, coaching as such, there are two types of coachings which happen. Like, first is the technical coaching, and the second one is the tactical coaching, right? So all the boys, all the players who, you know, go through the coaching in their clubs or schools or colleges, so there, what happens is the technical coaching where, you know, at that age group, that technique is required for you to, you know, grow and reach a certain level. So that is the technical part of the coaching. But there's also a tactical part, which is like, you know, as they say, cricket is a mental game. You need to have good tactics, good strategies. So that is where I think my role comes in, where I, as a performance analyst, get that angle of data which is collected through their practice or through their matches, and then we devise, like sitting with the coaches, me and the coach will actually devise plans to, you know, make strategies, make tactical decisions about a particular player, about an opponent, if you have the data. So that is where my role comes in, where there's more of tactical and strategy planning, looking at the data, what can be improved about a particular player, what are his weaknesses. So that is something which comes under performance analysis. So that's where I help out. That's great. So now let us jog back a little memories. Now let's go back to 2018 when jabhi aapne Rahul Dravid sir ke saath mein aap hissa the pure team ke saath mein for the 2018 under 19 World Cup, and tabhi aapke saath पृथ्वी शॉ, शुभमन गिल ऐसे सब बहुत सारे प्लेयर्स थे. इवन अरजीत सिंह वाज आई थिंक पार्ट ऑफ दैट सेम स्क्वाड. सो ऑल ऑफ दिस यू नो टुगेदर, हाउ वाज दैट फीलिंग? एंड इट मस्ट बी वन ऑफ योर हाईएस्ट मोमेंट्स इन द करियर, नो, विनिंग द अंडर 19 वर्ल्ड कप फॉर इंडिया. Absolutely. I think being part of three World Cups, you know, every year we get a new batch of under 19 players. हर साल नया नया टैलेंट देखने मिलता है. And they come to us at a particular level, maybe under 16 se just wo log graduate hue hai, maybe wo log state khel rahe hai, and then they have come into the India under 19 setup. So I think 2016 mein, like Rahul sir joined the under 19 in 2015. So tabhi we had our own group of, you know, support staff jo in players ke sath kaam kar rahe the. So 2016 mein jo World Cup hua usme hame jyada time mila nahi, because I think we just joined maybe 3-4 months before the World Cup. So itna time nahi mila players ko mold karne ka. Although the team in 2016 World Cup, if you hear, most of them are playing for India now. Rishabh Pant, yeah, absolutely. Ishan Kishan, ye log sab log the. Washington Sundar. But then the next batch which came up, 2018 World Cup ka jo batch tha, uska preparation almost 1.5 saal pehle shuru hua. Like 2016 mein, just after the World Cup finished, maybe 3-4 months ke baad wo ek core group ready ho gaya. Phir we did a lot of tours together. England ka tour hua, Asia Cup hum log ne khela. So lot of tournaments, lot of matches. To usme ye Prithvi Shaw, Shubman Gill, ye log Arshdeep jaise aapne bola, Ishan Porel, a lot of players which Shivam Avi, Kamlesh Nagarkoti, ye log sab wo batch mein the.
तो आई थिंक वो एक ऐसे एक फैमिली बन गया था कि वो यू नो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब आप किसी के साथ काम करते हो तो वी वर्क एज अ फैमिली, एक जेलिंग बहुत अच्छा हुआ था. वी प्लेड अ लॉट ऑफ मैचेस, तो हर एक प्लेयर का जो पॉजिटिव्स है नेगेटिव्स है वो सब एनालाइज होता था, एंड वी यूज टू वर्क ऑन इट कि हाउ यू कैन यू नो गेट द प्लेयर टू द नेक्स्ट लेवल. तो आई थिंक वो एक वो पार्ट, वो जो प्रोसेस है वो मैं बहुत एंजॉय करता हूँ. इट्स नॉट जस्ट यू नो वर्ल्ड कप खेले और जीत गए तो अच्छा हो, नो, बट दैट प्रोसेस जो था दैट इज मच मोर एंजॉयबल. एंड आई थिंक दैट्स वेयर यू नो यू गेट टू वर्क अ लॉट, एंड लुकिंग एट द टैलेंट इट फील्स गुड व्हेन यू नो समबडी हु वी हैव वर्क विद एक्चुअली गोज ऑन टू प्ले फॉर इंडिया. तो वो एक सेटिस्फेक्शन जो मिलता है वो अलग होता है. सो आई थिंक दैट इज ऑफकोर्स यू आर डेफिनेटली द हाईलाइट ऑफ माई करियर, विनिंग द अंडर 19 वर्ल्ड कप. सो या इट्स बीन अ गुड राइड. That's great, and definitely teamwork makes a dream work, as they say. So now we understand कि like जो आपके इतने सालों का analysis, you know, being a performance analyst, उतना जो आपका experience है, you have pulled all of that together, and basically your habits of coding, a love for coding, ये दोनों को एक साथ करके, we have come to know that you have made an app, the Corridor app for cricketers. So that is basically an analysis app. फॉर क्रिकेटर्स, तो बोलर्स एंड बैट्समैन दोनों के लिए एक साथ है. सो कुड यू जस्ट टेल अस इन अ वे कि आपका मोटिवेशन क्या था बिहाइंड दिस? श्योर, आई थिंक लाइक यू सेड, यू नो एंड एज अ परफॉर्मेंस एनालिस्ट मैं ऑलमोस्ट 14-15 साल से काम कर रहा हूँ बीसीसीआई के लिए, राइट. एनसीए के लिए. एंड आई माई सेल्फ आई एम अ मास्टर्स इन कंप्यूटर्स. तो मेरा एक कोडिंग मतलब कॉलेज टाइम से मैं कोडिंग मुझे बहुत पसंद था. तो आई यूज टू डेवलप अ लॉट ऑफ सॉफ्टवेयर. तो वो एक क्या बोलते पैशन एक था ही मेरे अंदर. बट देन ऑब्वियसली वंस वंस आई बिकेम एन एनालिस्ट, टीम के साथ मैं ट्रैवल करता हूँ तो इतना यू नो टाइम नहीं मिलता. बिकॉज एज यू अंडरस्टैंड कोडिंग करने को यू नीड अ लॉट ऑफ टाइम. सॉफ्टवेयर बनाना इट्स नॉट दैट इजी, राइट? तो दिस पैंडेमिक आई थिंक जो सबको जो 2 साल दो 2.5 ईयर्स का जो ब्रेक मिला, तो देन आई थॉट यू नो वाई नॉट इंस्टेड ऑफ जस्ट सिटिंग एट होम वाई नॉट लर्न समथिंग एंड ट्राई टू पुल अप माई एक्सपीरियंस एंड बिल्ड एन ऐप इन द सेम फील्ड दैट आई एम वर्किंग. So that राइट. was the thinking behind कि you know I'll make an app which I'm already using at the highest level. जो performance, so yeah, one more thing what I want to tell you is जो performance analysis what I do is given to the players as a tool after they reach you know particular level, एक state level या या रणजी ट्रॉफी वो level पे पहुंचने के बाद ये सब शुरू होता है. So then my राइट thinking राइट. was you know why not try to bring this very powerful tool and give it to the grassroots level players where you know they will start to analyze this and you know reap the benefits. इसका जो फायदे जो है वो क्यों ना स्टार्ट से ही शुरू किया जाए. सो मेरा पूरा मोटिवेशन वही था कि ग्रास रूट लेवल प्लेयर्स को एक ऐसा टूल देना, इजी टू यूज टूल देना जिससे वो अपना प्रैक्टिस सेशन एनालाइज कर सके, कोचेज उनको हेल्प कर सके एनालिसिस में. सो दैट वॉज द यू नो द मोटिवेशन बिहाइंड दैट. ग्रेट सर, ग्रेट. आई थिंक ये आपके ऐप से बहुत सारे लोकल एंड क्लब क्रिकेटर्स, जिन लोगों को वो फैसिलिटी मे बी अवेलेबल नहीं होगी, वो आपके वजह से ही मिलेगा. सो इट इज क्वाइट अ कमेंडेबल थिंग सर, एंड वी आर वेरी मच ग्रेटफुल फॉर दैट. सो कुड यू जस्ट एक्सप्लेन कि लाइक एक प्लेयर है, अगर उसको कॉरिडोर ऐप उसने ओपन किया, सो वो उसको ऑपरेट कैसे करेगा? लाइक हाउ वुड ही मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट? श्योर. सो लाइक यू सेड, यू नो कॉरिडोर ऐप का नाम है. इफ यू अंडरस्टैंड द कॉरिडोर ऑफ अनसर्टेंटी, उसके लिए मैंने उसको कॉरिडोर नाम दिया है. तो बेसिकली उसका आइडिया ऐसा है कि आई विल टॉक इन टर्म्स ऑफ अ बैट्समैन. सपोज एक बैट्समैन है और उसको उसका प्रैक्टिस का सेशन जो सेशन है उसका डेटा उसको एनालाइज करना. तो इसमें कैसा है, प्लेयर विल डाउनलोड द ऐप. उसमें वो खुद का रजिस्ट्रेशन करेगा कि वो बैट्समैन है या बॉलर है, राइट हैंड लेफ्ट हैंड जो भी है, स्पिनर पेसर. तो वो उसका एक प्रोफाइल सेट हो जाता है. सो दैट इज द मेन अकाउंट ऑफ द कॉरिडोर ऐप. एंड अभी उसमें व्हेन द एक्चुअल नेट सेशन इज गोइंग ऑन, दैट हिज मोबाइल फोन एक्चुअली हैज टू बी यूज्ड बाय यू नो मे बी अ कोच, मे बी एन असिस्टेंट कोच अगर कोई है, कोई एनालिस्ट अगर है टीम के साथ, और मे बी एन अदर प्लेयर हु इज नॉट यू नो बैटिंग और नॉट इन्वॉल्व इन द नेट सेशन एट दैट टाइम. तो वो ऐप में जब भी नेट सेशन शुरू है, जब भी वो बैट्समैन बैटिंग कर रहा है, तो वो मोबाइल लेके कोच या जो भी है वो मे बी अंपायर के जगह पे या फिर कहाँ तो बैट्समैन के पीछे नेट्स के पीछे खड़ा रह के व्हाट एवर बॉल इज हैपनिंग इन दैट पर्टिकुलर डिलीवरी
हर बॉल पे जहां पिच हो रहा है, जहां पे फ्रंट फुट में खेला है कि बैक फुट में खेला है, बॉल कहाँ गया होगा, वो जो शॉट खेला है कवर्स पे गया है या पॉइंट पे गया है, स्क्वायर लेग पे गया है, वो सब चीजें वो ऐप में इजीली आप टैग कर सकते हो। तो ईच एंड एवरी बॉल में आप वो जस्ट ऐप पे टैग करना है एंड जस्ट गो ऑन द नेक्स्ट डिलीवरी, नेक्स्ट डिलीवरी। सो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, सपोज एक नेट सेशन में इफ इज प्लेड मे बी 40 या 50 बॉल खेला हुआ है, तो हर एक बॉल उसमें टैग होगा, एंड वंस द सेशन इज कंप्लीट देन यू गेट अ नाइस पिक्चर ऑफ वॉट हैज एक्चुअली हैपेंड इन द ऐप इन योर नेट सेशन, एंड देन यू कैन टेक यू नो एक्शन ऑन वॉट वॉट यू कैन डू। सो ये सेम चीज बॉलर के लिए भी सेम है, वो बॉलिंग डाल रहा है तो कहाँ बॉल पिच हो रहा है, बैट्समैन को बीट किया कि नहीं किया, मिडल हुआ नहीं हुआ, वो सब उसमें टैग होता है। ओके सो दिस सीम्स यू नो क्वाइट कन्वीनियंट. जो भी लोकल क्रिकेटर्स है लाइक दे डोंट यू नो अनफॉर्चुनेटली दे डोंट हैव लैपटॉप्स एंड अदर काइंड ऑफ फैसिलिटीज यू नो, तो उन लोगों के लिए बहुत कन्वीनियंट हो जाएगा राइट. यू नो जस्ट ओपन अप द फोन, यूज द कॉरिडोर ऐप एंड स्टार्ट एनालाइजिंग. सो आई थिंक दैट इज व्हाट यू वर लुकिंग फॉर. सो लेट करेक्ट, अस टॉक अबाउट द पेक्यूलियरिटीज ऑफ द ऐप. सो ये ऐप के मेन फीचर्स क्या है? राइट। सो लाइक आई सेड यू नो इट्स अ परफॉर्मेंस एनालिसिस ऐप, परफॉर्मेंस आपका एनालाइज होता है। तो इसमें ये ऐप में कैसे एक मैप्स रहते हैं, एनालिटिकल मैप्स जिसको बोलते हैं। तो इन माय ऐप देर आर 7 एनालिटिकल मैप्स, तो आई जस्ट ब्रीफली टेल यू कि वो क्या क्या फायदे है और क्या करता है वो ऐप। सो पिच मैप्स तो सबको पता है, नॉर्मल अपना पिच मैप टीवी पे आप देखते हो कि वो कितना इंपॉर्टेंट होता है हर एक बैट्समैन के लिए भी और बॉलर्स के लिए भी। तो पिच मैप एक चीज है, वैगन व्हील्स और एक है कि कौन से एरिया में बॉल गया है, कहाँ रन्स गए हैं। थर्ड थिंग इज लाइक अ कॉन्टैक्ट मैप, जिसमें एक बैट्समैन बॉल को कॉन्टैक्ट कौन से एरिया में कर रहा है, इज इट मे बी राइट आउटसाइड ऑफ स्टम्प है, स्टम्प के ऊपर के हाइट पे है, तो वो पूरा मैप होगा कि किधर किधर कॉन्टैक्ट किया है एंड कौन से एरियाज में कांटेक्ट करके कितने रन्स मिले, वो भी उसमें ऑटोमेटिकली वो हो जाता है। सो कांटेक्ट मैप हो गया। देन देयर इज लाइक यू नो फ्रंट फुट या बैक फुट, सो ईच एंड एवरी बॉल फ्रंट फुट पे खेल रहे हो कि बैक फुट पे खेल रहे हो, यू जस्ट हैव टू टैप दैट, तो ओके वो एंड में वो रिपोर्ट उसका जनरेट होगा। द नेक्स्ट थिंग इज वेदर बॉल मिडल किया है कि वो बीट हुआ या अनकंफर्टेबल था खेलते वक्त, सो दैट्स राइट अनदर डेटा मेट्रिक जो आगे रिपोर्ट्स में रिपोर्ट्स यूजफुल में होगा। यूजफुल हो एंड देन देर इज अ परसेंटेज ऑफ टाइप ऑफ बोलर्स। सो फॉर एग्जाम्पल कोई बैट्समैन खेल रहा है, एक मे बी एक हफ्ते में उसने 5 सेशन बैटिंग किया है, तो वो ऐप के थ्रू उसको पता चलेगा कि ओवर अ पीरियड ऑफ दैट वीक कितना परसेंटेज पेस बॉलर खेला है, कितना परसेंटेज मे बी लेफ्ट आर्म स्पिनर खेला है, कितना ऑफ स्पिनर को खेला है। तो इससे एक आइडिया आ जाता है कि विच आर द टाइप ऑफ बोलर्स जो आप बहुत ज्यादा खेल रहे हो, बट मे बी यू नीड टू जो कम जिसका परसेंटेज कम है, मे बी प्रैक्टिस में आपको उन टाइप के बॉलर्स को ज्यादा फेस करना है। सो ये एक इजीली आपको देखते ही पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है। यार सो दीज आर द यू नो टाइप ऑफ एनालिटिकल मैप्स विच आर अवेलेबल इन दी ऐप। सर ऑब्वियसली यार नंबर्स डोंट लाय. एंड या सो लाइक हाउ यू नो आई डिड ओपन अप द ऐप एंड इट्स एक्चुअली क्वाइट एक्सेसिबल लाइक ग्रेट जॉब विद द कोडिंग. सो व्हेन थैंक आई वाज डूइंग दैट तो आई ट्राई टू लॉग इन. तो लॉग इन करते वक्त ना मुझे चार ऑप्शन दिखे थे लाइक एज अ प्लेयर एंड देयर वर फ्यू अदर ऑप्शंस टू. सो लाइक अभी तो हम लोगों ने प्लेयर के बारे में डिस्कस कर ही दिया है. सो व्हाट अबाउट द अदर एस्पेक्ट्स, आई मीन हाउ कैन अ कोच और हाउ कैन अ पेरेंट यूज इट टू द बेस्ट वे इट इज पॉसिबल? एब्सोल्युटली। तो वो ऐप में वो इंटेंशन से बनाया कि इट इज नॉट ओनली हेल्पफुल जस्ट, क्योंकि सी मोस्ट ऑफ द टाइम प्लेयर तो ऑब्वियसली नेट्स में बैटिंग करेगा, वो खुद तो वो ऐप यूज नहीं करेगा। तो देन आई थॉट व्हाई नॉट एज लॉन्ग मतलब प्लेयर के साथ साथ और भी लोगों को ये इसका एक्सेस दे दे सो दैट दे कैन फीड इन द डेटा। सो इसका कॉन्सेप्ट ऐसा है कि द प्लेयर्स अकाउंट विल बी द मेन अकाउंट एंड देन लाइक यू सेड कि उसमें चार ऑप्शन है, प्लेयर, कोच, एक एनालिस्ट और पेरेंट। सो जो कोच, एनालिस्ट और पेरेंट जो है, दोज विल बी द नॉन प्लेयर अकाउंट्स, राइट? सो दे आर नॉट द प्लेयर्स बट दे आर समबडी हु विल फीड इन द डेटा और वॉच द डेटा। तो इसमें ऐसा सिस्टम मैंने रखा है कि एक प्लेयर वो लॉग इन करके उसका अकाउंट बना देता है, इफ ही एज अ प्लेयर शेयर्स हिज डेटा विथ हिज ओन कोच और विथ द एनालिस्ट और हिज पेरेंट्स, तो जो कोच अकाउंट है उसमें वो प्लेयर का एक्सेस आ जाता है। सो अभी एक कोच है, अभी कोच सिर्फ एक प्लेयर से तो कोचिंग नहीं करेगा, ही विल हैव मल्टीपल या प्लेयर्स, एक एब्सोल्युटली एनालिस्ट होगा तो हाँ वो पूरा टीम का करेगा,
तो कोच के अकाउंट में, सो नॉन प्लेयर अकाउंट, यू कैन गेट मल्टीपल प्लेयर्स एट अ टाइम टू वॉच ईच एंड एवरी प्लेयर्स एनालिसिस. सो अगर अगर फॉर एग्जाम्पल एक टीम में चार प्लेयर्स ने एक कोच को एक्सेस दे दिया, तो उस कोच के मोबाइल फोन पे चारों प्लेयर्स का डेटा होगा एंड ही कैन ऑल्सो सिलेक्ट अ पर्टिकुलर प्लेयर और स्टार्ट टू एड उस प्लेयर का डेटा यूजिंग हिज ओन मोबाइल फोन. तो वो खुद के मोबाइल पे चार प्लेयर्स का एनालिसिस एड करेगा एंड ऑटोमेटिकली वो डेटा वो रिस्पेक्टिव प्लेयर के मोबाइल में ऑटोमेटिकली चला जाएगा. सो कोच जो सपोज एक बैट्समैन और एक बॉलर का एंट्री कर रहा है, तो बैट्समैन के मोबाइल में उसका डेटा जाएगा और बॉलर के मोबाइल में उसका डेटा जाएगा. सो दिस बिकम्स लाइक यू नो अ सिंगल कोड बेस जिसमें डेटा एक जगह है एंड एवरीबडी हैज एक्सेस टू इट इफ द प्लेयर शेयर्स इट इज नॉट. सो अगर आप एज अ कोच आप डायरेक्टली अगर ऐप ओपन करोगे तो आपको कुछ नहीं दिखेगा, बट वंस वंस यू ऐड प्लेयर्स टू इट देन इट मेक्स सेंस एंड दैट्स हाउ यू नो दैट एनालिसिस कैन बी शेयर्ड एज वेल एज यू नो एनालाइज्ड ऑन योर ओन ओन मोबाइल. That's actually quite convenient and I think जो आपका मोटिव था यू नो टू मेक श्योर दैट एवरी क्रिकेटर यू नो काइंड ऑफ हैज दैट यर ऑन द ग्रास रूट लेवल इटसेल्फ एंड नॉट जस्ट एट रणजी ट्रॉफी और आईपीएल लेवल. आई थिंक ये ऐप से आई वुड से कि लाइक बहुत ही इजी हो गया है फॉर अ लॉट ऑफ कोचेज एज वेल एज प्लेयर्स. सो आई थिंक सो दैट्स अ ग्रेट जॉब. सो लाइक लेट अस पुट कॉरिडोर यू नो एज कम्पेयर टू अदर ए आई बेस्ड एप्स. यू नो देर आर अ फ्यू एप्स हु डू द सेम थिंग सम काइंड ऑफ लाइक देर आर ऑल्सो बैट सेंसर्स और बैट स्टिकर्स जो लोग ऐसे एनालिसिस दे सकते हैं. सो वेयर डज कॉरिडोर स्टैंड आउट एंड वॉट इज द यूनिकनेस अबाउट इट? श्योर. आई थिंक लाइक यू सेड यू नो काफी सारे एप्स आए हैं जो प्रैक्टिस में हेल्प करते हैं लाइक स्मार्ट बैट्स. कोई एआई बेस्ड है जिसमें यू नो वीडियो से बॉल ट्रैकिंग होता है, पिच मैप मिलते हैं. तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर डेफिनेटली आए हुए हैं, बट अभी उसका एक आई टेल यू द डिफरेंस बिटवीन माई ऐप बिकॉज आई हैव मेड इट अ मैनुअल ऐप राइट. इन द कॉरिडोर ऐप ऑब्वियसली यू हैव टू मैनुअली एंटर एवरीथिंग, बट उसका एक एडवांटेज मैं आपको बोलता हूँ कि अगर एक स्टिकर स्टिकर मतलब बैट स्मार्ट बैट का जो ऐप है तो उसमें कोई तो हार्डवेयर होगा, तो वो हार्डवेयर आपको एक्चुअली बाय करना पड़ेगा और उसका डेटा के लिए आपको सब्सक्रिप्शन करना होगा. बट व्हाट विल अ बैट स्मार्ट बैट क्या देगा आपको? मे बी बैट का स्विंग देगा, उसका स्पीड देगा, मे बी वैगन व्हील्स दे सकता है कि कौन से डायरेक्शन में बॉल गया है, बट इट माइट नॉट बी एबल टू गिव यू पिच मैप कि बॉल पिच कहाँ हुआ है बिकॉज for the sensor can only sense what happens on the bat, not on the wicket, right? Absolutely. फिर जो AI based जो apps है वो ball tracking कर पाएंगे, pitch map आपको दे पाएंगे, but वो bat के बारे में नहीं बोल सकते कि shot कहाँ गया है या फिर front foot पे खेला है कि back foot पे खेला है, uncomfortable था कि नहीं था. तो manual में क्या होता है, the advantage of a manual app is a human is actually watching and just entering the data. तो ही विल सी ओके फ्रंट फुट पे खेला है और मिडल क्या है, तो ही कैन जस्ट टैप की फ्रंट फुट मिडल. अगर उसने देखा कि बैक फुट पे खेला है और कुछ ग्लव को लग गया या पैड को लग गया, तो ही विल नो इट्स अनकंफर्टेबल, सो ही विल जस्ट टैप ऑन अनकंफर्टेबल. सो मैनुअल से ऑल्दो क्लिक्स वुड बी स्लाइटली मोर बिकॉज मैनुअली एंट्री कर रहे हो, बट देन द डेटा दैट यू गेट इज अ लॉट मोर देन यू नो जस्ट अ सिंगल सिंगल फॉर्म ऑफ स्मार्ट बैट और AI बेस्ड ऐप. सो अगर आपको ये सब डेटा अगर चाहिए, इफ यू नीड लाइक ऑल द डेटा, तो आपको बहुत सारा बड़ा सेटअप करना पड़ेगा, हर एक चीज में कैमराज लगाने पड़ेंगे, सेंसर्स लगाने पड़ेंगे. सो दैट्स नॉट प्रैक्टिकल फॉर अ नेट सेशन. इन अ कॉरिडोर ऐप मैनुअल है तो क्या है, आप प्रैक्टिस सेशन में पहुंच जाओ, बैट्समैन पैड करके अंदर जाते जाते आप फोन पे चालू करके यू जस्ट स्टार्ट इट. सो देयर इज नो सेटअप रिक्वायर्ड एंड इमीडिएटली यू कैन यू नो स्टार्ट इट. सो दैट्स द यूनिकनेस ऑफ इट दैट आई हैव जस्ट केप्ट इट सिंपल. एंड जो डेटा पॉइंट्स जो है वो डेटा पॉइंट्स इतने कॉमन है कि कोई भी जो क्रिकेट खेल रहा है उसको समझ जाएगा. अगर एक नए क्रिकेटर को आप बैट का एंगल और डिग्रीज वगैरह बोलोगे तो ही माइट नॉट गेट यू नो क्या है, बट इफ यू टेल हिम कि फ्रंट फुट बैक फुट है, अनकंफर्टेबल है नहीं है, पिच मैप, वैगन व्हील, सो ये सब कॉमन चीज है. तो इट्स नॉट, आई हैव केप्ट इट एज सिंपल एज पॉसिबल सो दैट यू नो कोच और प्लेयर में ज्यादा वो मे बी कोच को ज्यादा समझेगा, बट ही कैन you know like get to the level of a player according to his age group and he easily explain kar sakta. It can be quite a great thing. So sir, I'm actually very much interested in knowing like how this apps work. So like is there a way ki aap kuch to screen share karke aur
you know, by doing something, you can just show us some glimpse. Sure. I'll just start the app. I'll try to share it. Yeah. Just a minute. Okay. So I've shared the screen. So this, as you can see, ye corridor app ka main page hai. For a player, ye analysis page hai. To isme aap dekh sakte ho different types of maps hai, pitch map hai, wagon wheel hai, type of bowlers, front foot, back foot. ये एक कॉन्टैक्ट मैप है, एक डिफेंस और अटैक का ग्राफ है, और एक अनकंफर्टेबल का एक मैप है. सो आई जस्ट एक्सप्लेन टू यू कि इसमें क्या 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 कर सकते हैं, राइट? सो अभी Could सपोज you यू गो फॉर could you just show the bowling side as well, because वो बहुत it इट्स can इट्स द look सेम इट्स द सेम इट्स द सेम देर इज नो नो डेटा ऑन इट राइट नाउ, बट इट इज द सेम. सो बैटिंग एंड बोलिंग का मैप्स वुड बी द सेम, बट कैसे लवली उसको एड करना है वो मैं अभी बताता हूँ. सो फॉर एग्जाम्पल सपोज अभी एक बैट्समैन नेट्स में गया है, एंड यू एज अ मे बी अ कोच और एन एनालिस्ट, आपने कॉरिडोर का ऐप ओपन किया, राइट? सो अभी ये प्लेयर के मोबाइल पे वी विल स्टार्ट इट. सो यहाँ पे सेंटर में आपको सेशंस का टैब जो दिख रहा है नीचे सेंटर में, सो आई विल गो इन सेशंस. तो अभी सेशंस में आपको दो ऑप्शन है, बैटिंग और बोलिंग. सो इफ आई क्लिक ऑन बैटिंग, सो क्योंकि अभी आप बैट्समैन का कोडिंग कर रहे हो, तो नाउ फॉर दिस पर्टिकुलर सेशन आपको ये सिलेक्ट करना है कि टाइप ऑफ टीम कैसा है, क्लब का प्रैक्टिस है, प्रोफेशनल है या इंटरनेशनल है, कौन से फॉर्मेट का प्रैक्टिस कर रहे हो, रेड बॉल, व्हाइट बॉल, वन डे T20 टेस्ट, इज इट अ क्लोज नेट, ओपन नेट में बैटिंग कर रहे हो कि मैच का बैटिंग चल रहा है, टाइम ऑफ द डे, मॉर्निंग आफ्टरनून जो भी है, पिच टाइप नॉर्मल है, फ्लैट विकेट है, टर्निंग, सीमिंग, अगर आपको पता है कि इधर थोड़ा सीमिंग है तो आप सिलेक्ट कर सकते हो, एंड एडिशनल मैप्स में कॉन्टैक्ट मैप्स एंड वैगन व्हील्स. सो नाउ वी स्टार्ट द सेशन. सेशन स्टार्ट करते ही सो दिस इज द पेज वेयर यू नो यू एक्चुअली हर बॉल पे आपको ये पेज फिलअप करना है. सो फॉर एग्जाम्पल अभी नीचे आप देख रहे हो टाइप ऑफ बोलर्स है. सो ROS इज राइट आर्म ऑफ स्पिन, राइट आर्म लेग स्पिन, लेफ्ट आर्म स्पिन एंड लेफ्ट आर्म चाइनामैन, और नीचे पेस बोलर्स है, राइट आर्म मीडियम पेस, लेफ्ट आर्म मीडियम पेस. सो अभी नेट्स में ऑब्वियसली एक नेट्स में अलग अलग टाइप के बोलर्स डालेंगे. सो यू कैन जस्ट टैप ऑन द टाइप ऑफ बोलर हु इज गोइंग टू बोल. सो मैं जस्ट क्लिक करूंगा तो इधर वो बोलर टाइप चेंज हो जाएगा. नाउ अभी सपोज आप खड़े हो अंपायर के पोजिशन में एंड बोलर ने बॉल डाल दिया, राइट? सो सपोज गुड लेंथ आउटसाइड ऑफ स्टंप बॉल पिचिंग हुआ, तो मैं जस्ट यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लॉन्ग होल्ड करके आई कैन मूव दिस अराउंड कि बॉल कहाँ पे पिच हुआ, एंड आई जस्ट लीव दिस. ठीक है, तो यहाँ बॉल पिच हुआ. कैन यू सी द फोर ऑप्शन, स्विंग, सीम, स्विंग सीम स्ट्रेट? स्ट्रेट और स्लोअर. हाँ. सो इमीडिएटली आपको आपने जो बॉल देखा है सपोज आउटस्विंग गया है, तो आई जस्ट टैप ऑन स्विंग, तो वो सेव हो गया और ऊपर आ गए. नाउ सपोज बैट्समैन ने आउटसाइड ऑफ स्टंप थोड़ा ये लेवल पे बॉल डिफेंस किया है सपोज, सो आई विल टैप ऑन हियर एंड आई लीव दिस. आई विल से फ्रंट फुट डिफेंस एंड बॉल मिडल किया तो मिडल हो गया. एंड इफ सपोज बॉल नॉर्मल डिफेंस किया है तो रन का तो कोई सवाल नहीं है, तो यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग ऑन द वैगन व्हील. ये एक बॉल खत्म होते ही जस्ट स्वाइप स्वाइप लेफ्ट, तो वो सेकेंड बॉल पे आ जाएगा. यू कैन सी नंबर टू विच इज द सेकेंड बॉल, राइट? सो अभी सपोज अभी ऑफ स्पिनर डाल रहा है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर, तो मैं उसको टैप किया एंड सपोज एक फुल लेंथ उसने डाल दिया एंड सपोज शॉर्ट कवर ड्राइव मारा एंड बाउंड्री गया. So I will leave it here, full length. Maybe spin I will touch. Maybe yahan pe, somewhere over here, I'll leave it. I'll say front foot, attack and middle. And then on the wagon wheel, I'll just take it out here somewhere and leave it. And I'll say four. So four runs, I mean attack kar diya. And I'll just give you one more example of another delivery. Maybe right arm bowler dal raha hai and suppose bold ho gaya, wicket gaya suppose. राइट राइट सो आई जस्ट से मे बी गुड लेंथ पे बॉल था ऑन द स्टम्प्स, स्विंग हुआ एंड द बॉल वॉज ऑन द स्टम्प्स, मैं हिटिंग स्टम्प्स के इधर छोड़ दूंगा. सो फ्रंट फुट एंड डिफेंस करने गया बट वो मिस किया, सो आई से अनकंफर्टेबल, राइट? बिकॉज वो बोल्ड हुआ है, राइट? सो यहाँ पे विकेट जो सेंटर में दिख रहा है, मैं विकेट पे टैप करूंगा एंड आई टैप बोल्ड. सो ये अभी बोल्ड करके टैग हो गया. So this thing, so do this for number of deliveries, जो भी जितने भी balls वो nets में खेल रहा है. Once this is done, I'll just tap on this and I'll save it. I'll say save the session.
इसमें आपको कोई सेशन नोट्स देना है कि फॉर एग्जांपल यू आर मे बी प्रैक्टिसिंग सम पर्टिकुलर सिनेरियो, या आपको कुछ भी नोट्स लिखना है फॉर अ कोच, और इफ यू वांट टू टैग समथिंग, तो वो आप एंटर यहाँ पे कर सकते हो. एंड देन जस्ट कंफर्म वेदर ये सब ठीक है, टाइम ऑफ डे, पिच, नेट्स वगैरह, एंड यू सेव द सेशन. ओके सो नाउ वंस द सेशन इज सेव्ड, राइट, तो यहाँ सेव सेशन आ गया. नाउ यू गो बैक टू द एनालिसिस पेज, तो इसमें वो पूरा डेटा अपडेट हो जाएगा. सो फॉर या एग्जाम्पल हाँ पिच मैप्स जो है वो अपडेट हो जाएंगे. सो यू कैन यू सी द रिसेंट, यहाँ पे जो रिसेंट का आइकॉन है. या सो नाउ या सो नाउ दिस इज द रिसेंट या सेशन, या द थ्री बॉल्स विच वी टैग जस्ट नाउ, तो ये रिसेंट में आ गया कि बॉल, ये एक बाउंड्री था. यहाँ पे जो कलर कॉम्बिनेशन है उससे पता चलता है कि ये ब्लैक वाला विकेट का है. एंड इसमें इंटरेस्टिंग थिंग इज इफ आई टैप ऑन दिस, ये सेंटर में एक फिल्टर्स का ऑप्शन है. सो इफ यू कैन सी दिस, ये एक फिल्टर का एक पैनल ओपन हो गया. तो नाउ सपोज देर आर मे बी 100 बॉल्स, ये पिच मैप में 100 बॉल्स है, एंड यू वॉन्ट टू ओनली सी कि विकेट वाले मुझे देखना है. सो इफ आई जस्ट टैप ऑन विकेट W, तो इट विल फिल्टर आउट ओनली फॉर द विकेट्स, तो वो सिर्फ ब्लैक बॉल आपको दिखेगा. आई रिमूव दिस तो सब आ जाएगा. एक ऑफ स्पिनर का बाउंड्री था, सो इफ आई से ऑफ स्पिनर, तो ये ब्लू कलर का बॉल आपको दिखेगा. यू कैन सी ओके ये बाउंड्री गया है इधर. सो देयर आर लॉट ऑफ फिल्टर्स. आप फॉर ईच डिलीवरी यू कैन डू दिस टाइप ऑफ फिल्टर्स, की शॉर्ट, फीट, कॉन्टैक्ट, विकेट, डेथ बॉलिंग या फ्री हिट था, तो वो कर सकते हो. फिर सेशन वाइज ऑल्सो यू कैन फिल्टर आउट की क्लोज मैप या ओपन मैच सेशन है, कौन से टाइप के पिच में आपको फिल्टर्स डालने हैं. सो देर आर लॉट ऑफ लाइक एनालिसिस विच कैन हैपन विथ यूजिंग दीज फिल्टर्स. सो दैट्स द यू नो द बेसिक आइडिया बिहाइंड दिस. नाउ इफ आई जस्ट गो बैक टू होम अगेन इन दिस थिंग, ये पिच मैप है, इसके अंदर भी आप जा सकते हो, तो ये कंप्लीट आपको ऑल टाइम डेटा देता है. सेम थिंग यू कैन डू ऑल दीज एनालिसिस जो है वो फिल्टर्स इसमें भी आप ऐड कर सकते हो. सो दिस हैपेंस फॉर ईच एंड एवरीथिंग. सो अभी इसमें फॉर एग्जाम्पल दिस मैप, कैन यू सी द स्मॉल ब्लैक लाइन यस फॉर राइट यस आर्म मीडियम पेसर एंड लेफ्ट आर्म, एक्सेस राइट. सो इट्स स्मॉल, बट तो इसमें व्हाट इट इंडिकेट्स इज दैट लेफ्ट आर्म सीमर को अनकंफर्टेबल थोड़ा ज्यादा है एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ देम, तो उसमें वो डेटा मिलता है आपको, राइट. सो दिस इज समथिंग विच इजी टू अंडरस्टैंड. एंड वन मोर ऑप्शन, वन लास्ट ऑप्शन विच आई शो यू इज दैट, इफ यू कैन सी बॉल्स और रन्स का एक टॉगल है ऊपर, राइट. जस्ट या सो अभी ये फॉर एग्जाम्पल ये वैगन व्हील आप देखो, तो ये वैगन व्हील में जो नंबर्स है दे आर ऑल परसेंटेज नंबर्स. तो अभी अगर बिकॉज आई एम सिलेक्टेड ऑन बॉल्स, तो जो बॉल्स का जो परसेंटेज है उस एरिया में वो आपको दिख रहा है. बट इफ यू टैप ऑन रन्स, तो ये डेटा चेंज हो रहा है. सो दिस विल शो यू कि रन्स का परसेंटेज कौन से एरिया में है एज अगेंस्ट बॉल्स के परसेंटेज. सो यू कैन ऑल्सो सी कि जो बॉलर्स का जो फोर थर्ड मैप जो है, द टाइप ऑफ बॉलर्स, देखो वो भी चेंज हो रहा है. यू कैन सी कि राइट आर्म ऑफ स्पिनर का थोड़ा बढ़ रहा है. इफ आई गो टू बॉल्स वो नीचे है, बट एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर का बढ़ गया, बिकॉज रन्स में एक वी जस्ट टैग द बाउंड्री, राइट, तो वो रन्स बढ़ गए उसके. सो दिस इज हाउ यू नो दैट्स हाउ द एनालिसिस वर्क्स, एंड दैट्स हाउ इजी इट इज टू यू नो एक्चुअली ऐड एंड एनालाइज योर ऑल दीज डेटा मैप्स. सो दैट्स बेसिकली हाउ यू यूज दिस ऐप. Oh yes, thank you for demonstrating it so well. Obviously, me and all the viewers, हम लोग को बहुत clear cut समझ गया. And I think more or less, whatever we wanted to know, whatever the viewers wanted to know, आपने बहुत अच्छी तरीके से बताया. And thank you so much, आपने analysis का एक cheat code सब लोगों को दे दिया, all cricketers, all club cricketers, and hopefully everyone uses it to the best abilities that they have. So thank you so much, sir. Thank you for coming on board with us, and good luck with the app. Absolutely. Last one thing which I want to add is that ये ऐप का एक टैगलाइन है कि यू कैन मेजर, यू कैन ओनली गेट बेटर एट द थिंग्स दैट यू कैन मेजर. तो अगर आप कुछ मेजर कर सकते हो तो ही आपको उसमें इम्प्रूवमेंट आप ला सकते हो. समथिंग जिसको आपको पता ही नहीं है कि आप अच्छा कर रहे हो कि बुरा कर रहे हो, हाउ विल यू एक्चुअली गेट बेटर. सो दिस ऐप इज लाइक एविडेंस बेस्ड प्रोग्रेशन. तो दैट्स वाई आई वुड एडवाइज ऑल प्लेयर्स टू यूज दिस ऐप टू द बेस्ट एंड गेट द बेस्ट आउट ऑफ योर ओन गेम. सो दैट्स एंड थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी हियर, क्रिकेट ग्राफ विग्नेश. थैंक्स फॉर दी
invite. I enjoyed this session as well. Thank you so much, sir. As I said, numbers don't lie. So great job, sir. Great job. Thank you again. Thanks a lot. See you.